मैडम तकिया दे दोगी क्या? पिलो दे देना, पिलो एक। So hello my dear students, I'm quite sure all of you are preparing very well for the target examinations that you are targeting. Well, my name is Akash and I'm having 11 years of experience in training students for various competitive examinations like CAT, Bank, SSC, CLAT, IPM, etc. I am in the platform of Unacademy since June 2018. And it's almost 6 to 7 months, and I am the number 3 educator in CAT and MBA entrance examination segment, having created 63 courses and 5.1k followers, and I am the number 3 educator. So guys, I have created 63 courses and I have put 8800 plus lessons in these courses. So make sure that you go through all these courses on quantitative aptitude, logical reasoning, data interpretation, verbal ability, etc. A lot of students across India are getting benefited from my courses in all these four areas. I am quite sure all of you will also get benefit from these courses. So guys, vocabulary development was the first lecture that we conducted in this course. The second lecture was vocabulary development made easy part 2, and the third lecture is basic grammar. So we'll take up an orientation to grammar, and before we move on to the orientation and start with the grammar, here are some important announcements. There are more live courses available on the Unacademy Plus. You can visit the unacademy.com or download the Unacademy Learning app to get access to the courses on Unacademy, free lessons on Unacademy. This is my profile ID. You can go and check out my profile ID, 63 courses and 800 plus lessons, all of which are from basic level to advanced level. Okay, and you have to maintain discipline during the session. It's very important, and you have to be more interactive. In fact, I have tried to make this session more interactive. Is session ko maine zyada se zyada interactive banane ki koshish ki hai, taki live session ka sabse significant use ho sake. So guys, abuse or inappropriate comments or loose talks are strictly not allowed during the entire session. Now let's talk about the plus subscription model course on Unacademy. So there are 30 plus hours of live session every day by top educators, 8 plus educators who are very efficient and very experienced educator across segment, and all the courses will be in English, and 8 plus top educators across India will teach you, and every month you will get access to the new courses. So these courses will be conducted till the last day of the CAT examination, right? So suppose the CAT is on 3rd of November, then these courses will help you, the educators, top educators will help you live till 2nd of November, right? So guys, you will get a lot of benefit. Let's quickly scan through the fee structure. This is the fee structure.
If you subscribe for 1 month course, you will get 30 plus live lecture every day, and probably you may cover all the course if you think about it. But if you subscribe for 26 months course, you will get straight away 30-25% discount. That means 3750 rupees, and this will be 22500 for 6 months. And if you further subscribe for 12 months course, you will get 50% off. That means per month you will be charged 2500 and 30,000 for 12 months course. So guys, make sure that you enroll for all these courses. Okay. So let's start with the grammar orientation session. The most basic concepts in grammar for competitive examination. So bahut hi basic concept ko hum log discuss karne wale hain grammar ke session mein. First of all, the question is why grammar is important. The very primary reason that grammar based questions are being asked in your competitive examination. MBA entrance examinations like ZAT, SNAP, IIFT, MAT, etc. especially ask questions based on grammar. That's the first thing. What kind of questions are being asked? The first question is of error detection. The first question is of error detection. So which of the following is an erroneous sentence? Second type of question is spot the error. This is called as spot the error. Okay. The second kind of question is closed test, that appears in a lot of exams, closed tests. So grammar based fill in the blanks would be there, and you'll have to fill those blanks based on your knowledge of the grammar. And third, sentence completion, grammatically correct or syntax grammatically correct sentence, sentence completion. Okay. So these are the three major varieties of questions that appear on grammar in the competitive examinations. So we'll start right from the very basic, and we'll cover all the grammar that are important from the point of view of exams. Okay, from the examinations perspective, we'll cover those grammars which are very very crucial. So we'll not going to cover the entire Ren and Martin book. That's the fundamental book for grammar since a long time. So guys, so what we'll do, the question is whether the things that we are doing are significant from the point of view of exams or not. So guys, hum log wahi cheeze karne wale hain jo examination mein important hai, aur mere sath bane rahiyega grammar ke courses mein, aapko wo sari cheeze pata chal jayegi जिससे आप ग्रामर के क्वेश्चंस को बड़ी आसानी से हैंडल कर सकते हैं एग्जामिनेशंस में. आई होप दिस इज क्लियर. तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि ओवरऑल स्ट्रक्चर कैसा रहेगा. आज की क्लास का नहीं, बल्कि ये मेरे लाइव सेशंस का पूरा ओवरऑल स्ट्रक्चर रहेगा. द ओवरऑल स्ट्रक्चर, फर्स्ट ऑफ ऑल, इन टूडेज क्लास एंड वन मोर क्लास वी आर गोइंग टू टेक अप ओरिएंटेशन टूवर्ड्स ग्रामर. So what are the various things that we are going to cover? What is the basics of nouns? What are basics of pronouns? What are subjects? What are the kind of sentence? Okay, what are phrases? What are clauses? What are idioms, etc., etc.? So we will cover the basic things in today's class and one more class. To make sure that you do not get bored. मैडम जोर जोर से काट रहा, लगा दो ना, पूरा खिड़की खुला है. सो गाइज, वन मोर थिंग दैट आई वुड लाइक टू remind you at this point of time is grammar is important because in your writing you cannot commit a mistake. Where
For example, if you are writing emails or whenever you are writing an article, so you have to take care of the grammar part, right? And in a lot of examinations, for example, CAT के जैसे examinations में जो आपका IIMs के लिए जो GDPI processes होते हैं, especially वहाँ पर case study होता है. Case study होने के बाद फिर आपको summary भी लिखने को कहा जाता है, ठीक है दोस्तों? और बहुत से examinations में जैसे कि SBI, PO वगैरह में तो ऐसे लिखने का एक trend ही है. तो वहाँ पर भी अगर आप grammar में mistake करते हैं, तो वहाँ पर भी आपके marks बहुत ज़्यादा कट सकते हैं, ठीक है दोस्तों? तो basically an understanding of grammar tells about you that how much you have the intellectual capability of the language, right? तो ये एक दूसरा important part होता है grammar का. हम लोग discuss कर रहे थे grammar के basics में. तो basics में हम लोग सबसे पहले आज की class में orientation लेंगे, noun, pronoun, subject and verb क्या होते हैं, sentences कितने types के होते हैं, phrases and clauses क्या होते हैं, very very important. और ये सारी चीजें आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में भी हेल्प करेंगी. याद रखिए, एवरीथिंग इज इंटरकनेक्टेड टू ईच अदर. ओके, फिर नेक्स्ट सेशन जो हमारा ग्रामर का होगा, जिसमें हम लोग सब्जेक्ट एंड वर्ब अग्रीमेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है सब्जेक्ट एंड वर्ब अग्रीमेंट, उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे. ओके, इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स के भी क्वेश्चन बनते हैं, FIB क्लोज टेस्ट के क्वेश्चन और एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन भी बनते हैं. देन वील टेक अप अ कंप्लीट सेशन ऑन प्रोनाउंस एंड रिलेटेड एरर्स. देन वील टेक अप अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर एडजेक्टिव्स एंड एडवर्ब्स, देन टेंसेस, देन कंजंक्शंस एंड देन प्रीपोजिशंस. सो ये हैं ग्रामर के कुछ बेसिक पार्ट्स. और इसमें और छोटी मोटी चीजें जो भी आती हैं वो सारी चीजें मैं कवर करने की कोशिश करूंगा. क्लियर? तो ये पूरे के पूरे 7 सेशन अटेंड करने के बाद, ये 7 लेक्चर अटेंड करने के बाद आप लोगों की as far as competitive examinations are concerned and as far as your writing structure is concerned will have resolved all the problems. ठीक है? तो इससे आपका grammar पे एक अच्छी पकड़ बन जाएगी, ताकि आप कोई भी examination आसानी से निकाल लें. तो दोस्तों, बिल्कुल ground zero से शुरुआत करते हैं. उससे पहले मैं आप लोगों का एक test लेना चाहूँगा. सबसे पहले तो how many of you are present here, please say a hi or a hello, इस तरीके से कुछ बोल दीजिए ताकि मुझे लगे, क्योंकि अब एक इंटरेक्शन सेशन लेने वाला हूं मैं, आपका बेसिक ग्रामर चेक करना चाह रहा हूं. तो आपको इन सारे वर्ड्स के नाउन फॉर्म्स बनाने हैं, इन सारे वर्ड्स के नाउन फॉर्म्स बनाने हैं. प्लीज मेक नाउन फॉर्म्स ऑफ ऑल दीज वर्ड्स. चलिए एक एक करके कमेंट्स करना शुरू करिए नाउन फॉर्म्स बनाने. कल हम लोगों ने वोकैबुलरी की क्लास में देखा कि वर्ब से नाउन, नाउन से वर्ब, एडजेक्टिव, ये सारी चीजें आपस में इंटरचेंज हो जाती हैं, ट्रांसफर हो जाते हैं. तो आपको स्टार्व का नाउन फॉर्म बताना है, कवर्ड का नाउन फॉर्म, रीजेंट का नाउन फॉर्म, वेन का नाउन फॉर्म एंड ग्लटन का नाउन फॉर्म. हेलो ऋषभ, स्टार्व, कवर्ड, रीजेंट, वेन, ग्लटन, नाउन फॉर्म बनाइए. कुछ बेसिक ग्रामर टेस्ट करते हैं और उसके बाद फिर हम लोग राइट फ्रॉम द वेरी बेसिक शुरू करने वाले हैं ग्रामर. बहुत ही फंडामेंटल ग्रामर से शुरू करेंगे. लेकिन याद रखिए, पूरा का पूरा सेशन जो रहेगा प्रिसाइज तो रहेगा, क्रिस्प भी रहेगा और कंप्लीट भी रहेगा अपने आप में. ठीक है? हाँ तो दोस्तों, चलिए मैं बता देता हूं कि स्टार्व का नाउन फॉर्म क्या होता है. स्टार्व का मतलब, स्टार्व सबसे पहले तो एक वर्ब है. यू हैव टू बी एबल टू आइडेंटिफाई द पार्ट ऑफ स्पीच ऑफ द वर्ड्स गिवन स्टार्व. अंटिल यू आइडेंटिफाई द पार्ट ऑफ द स्पीच, यू कैन नॉट मेक अ प्रॉपर सेंटेंस आउट ऑफ इट. एंड व्हाट विल बी द नाउन फॉर्म, प्लीज टेल मी. स्टार्वेशन, स्टार्वेशन. स्टार का मतलब भूख लगना, वर्ब हुआ स्टारवेशन, ये भूख. याद रखिए,
ये भूख जो है वो भूखमरी वाली भूख है, आपको खाने को कई दिन तक कुछ नहीं मिल रहा है, तब स्टार्वेशन हो जाता है, ठीक है। ओके, अ लॉट ऑफ पीपल डाइड ऑफ स्टार्वेशन इन लेट अस से नॉर्थ कोरिया। द नेक्स्ट वर्ड इज कावर्ड। कावर्ड एक एडजेक्टिव है, इसका नाउन फॉर्म बताइए। नहीं बेटा, स्टार्विंग जो हुआ ना आपका ऋषभ, गुड अटेम्प्ट, वेरी गुड। इसी तरीके से आप गलत भी अटेम्प्ट करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको कम से कम पता चलेगा कि आप क्या गलत कर रहे हैं। स्टार्विंग जो हुआ बेटा, स्टार्विंग ये वी फोर है, वर्ब का फोर फॉर्म। हमको बनाना क्या है, नाउन बनाना है, ठीक है। नाउन कहने का मतलब एब्स्ट्रैक्ट नाउन ही होते हैं जनरली, एब्स्ट्रैक्ट नाउन बनाना है, तो वो स्टार्वेशन है, भूख, ठीक है, एक चीज है भूख। ओके ओके, इट्स नॉट अ फीलिंग, ये फीलिंग तो नहीं है, इट्स अ पेन, इट्स अ काइंड ऑफ अ पेन। ओके, इट्स अ काइंड ऑफ अ फिजिकल पेन, बॉडीली पेन, भूख। तो ये हो गया एक नाउन, तो आप भूख बोलेंगे, भूख एक नाउन होगा। स्टार्विंग वी फोर है, वर्ब का फोर फॉर्म है, जिरूंड भी बोलते हैं इसको, ठीक है, जिरूंड फॉर्म भी बोलते हैं। कावर्ड, कावर्ड का मतलब होता है डरपोक, ठीक है। तो इसका नाउन फॉर्म ऐसे ही गैस करिए, कुछ भी गैस करिए, तुक्का लगाइए। COWAR, कावर डिस, कावर डिस। ये जो होता ना डर, अब ये जो डर होता है वो बेसिकली कावर्ड जो रहता है वो छोटी छोटी बातों से घबरा जाता है, तो उसको कावर्ड बोलते हैं, डरपोक, तो वो डर है, क्लियर। नेक्स्ट इज रीजेंट। रीजेंट का होगा रीजेंसी। रीजेंट इज एन एजेंट, रीजेंट जो होता है वो एक एजेंट होता है, चलिए ऐसा याद रख लीजिए। रीजेंट इज एन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर हु टेक्स केयर ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन। यस, करेक्ट करेक्ट करेक्ट, वेरी गुड, एक्सीलेंट, कावर्डिस आपने बोला, बिल्कुल सही है। हु टेक्स केयर ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन इन द एब्सेंस ऑफ द सुपीरियर अथॉरिटी, सो दैट इज कॉल्ड एज एन रीजेंट, ठीक है, उसको रीजेंट कहा जाता है। रीजेंसी, अब रीजेंट की रीजेंसी चलती है। वेन, वेन हिंदी में अगर मैं इसको समझाना चाहूं तो व्यर्थ बोले, ठीक है। तो इफ समथिंग गोज इन वेन इट लूजेज इट सिग्निफिकेंस, इफ समथिंग गोज इन वेन इट लूजेज इट सिग्निफिकेंस। फॉर एग्जाम्पल, After attending this particular class on grammar, if you do not practice at home, all your effort and your time will go in vain. तो इसका क्या होगा बताइए? वेन का होता है वैनिटी। वैनिटी का मतलब होता है प्राइड, क्लियर। वैनिटी, वैनिटी का मतलब होता है प्राइड, वेन से वैनिटी हो गया। और ग्लटन का बताइए, लास्ट इज ग्लटन, GLUTTON, ग्लटन का नाउन फॉर्म बता दीजिए, बी क्विक, शर्माइए मत, बताइए, गलत होगा तो फिर मैं तो चेंज करने के लिए तैयार हूं। आप लोगों को सबसे पहले अपने मन का झिझक हटाना है। इफ यू वॉन्ट टू लर्न समथिंग, फर्स्ट थिंग रिक्वायर्ड इज टू गेट रिड ऑफ योर फियर, योर फोबिया। ग्लटन या आदित्य, इट्स ग्लटनी, इसका मतलब भी बता दीजिए। ग्लटन का ग्लटनी होगा, ग्लटन का मतलब भी बता दो आप। ग्लटनस नहीं, ग्लटनी है बेटा। ग्लटनस एडजेक्टिव बन जाएगा। ग्लटन भी नाउन है, ग्लटनी भी नाउन है। ग्लटन, चलिए मैं बोल देता हूं, ग्लटन जो होता है वो भूखड़ होता है, भूखड़, ठीक है, जिसको बहुत ज्यादा भूख लगे, तो इंसान है ये भी। और ग्लटनी या ग्लटनी, ग्लटनी का मतलब वो भूख। अब आप
इस भूख और इस भूख में क्या अंतर है ये समझ लीजिए, स्टार्वेशन वाला भूख और ग्लटनी वाला भूख। भाई स्टार्वेशन मतलब भूख, कई दिनों से खाना मिला नहीं है, आप मर जाओगे, मरने की हालत आ गई। और ये ग्लटनी वो, हाँ ऐसा व्यक्ति जिसको कितना भी खाना दे दो, खाना दे दो उसका पेट भरता ही नहीं है, वो भी भूख खड़े एक तरीके का, वो भी भूख होती है जिसकी, जिसका पेट भी नहीं भरता, कितना भी खाना दे दो उसका पेट भरेगा ही नहीं, वो भूख हो गया। और ये स्टार्वेशन मतलब कई दिनों से खाना नहीं मिला तो वाली भूख है। क्लियर? तो यहां से एक छोटा सा मुझे एक आइडिया हुआ कि भाई किस तरीके से ग्रामर में आपका भी किस स्तर की आपकी तैयारी है। ठीक है, तो हमको बहुत बेसिक से शुरुआत करना पड़ेगा। एक छोटा सा एक्सरसाइज और लेते हैं, आपको यहां से कॉमन प्रॉपर कलेक्टिव और एब्स्ट्रैक्ट नाउन आइडेंटिफाई करना है, कॉमन प्रॉपर कलेक्टिव और एब्स्ट्रैक्ट नाउन आइडेंटिफाई करना है। चलिए बताइए, टाइगर क्या है, एजाइलिटी क्या है, कौन सा नाउन है, नाउन के फॉर्म्स बताइए, आइडेंटिफाई करिए। फिर से एक बार मैं आपको रिमाइंड कराना चाहूंगा, जितने लोग भी हैं, हम लोगों ने बहुत बेसिक से शुरुआत करनी है, बट उससे पहले मैं एक छोटा सा टेस्ट ले रहा हूं ताकि मुझे पता चल जाए कि हम लोग किस स्तर पे अभी हैं, वहां से शुरुआत करेंगे, हम लोग बिल्कुल जीरो से शुरुआत करेंगे। चलिए बोलना शुरू करिए, विदाउट एनी फियर, विदाउट एनी हेसिटेशन, स्टार्ट। टाइगर कौन सा नाउन फॉर्म है, वैसे यहां पर ब्रह्मपुत्र कौन सा नाउन है, बैंक कौन सा नाउन है, ईयर कौन सा नाउन है, क्लास कौन सा नाउन है, स्टूडेंट, ये सारी चीजें बताइए जल्दी जल्दी। As I have reminded you earlier, my dear friends, the session has to be an interactive session. Okay? The session has to be an interactive session. Tiger is the common noun. Okay? देखते हैं इस सेंटेंस में बताइए, टाइगर कॉमन नाउन होगा? एजाइलिटी एब्स्ट्रैक्ट नाउन, वेरी गुड। आदित्य ब्रह्मपुत्र प्रॉपर नाउन, करेक्ट। ऋषभ वॉरी, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया। और बोलिए, बढ़िया, मैं इतने आंसर से ही खुश हो गया। सुनिए देखिए, यहां पर द टाइगर आया है आदित्य, द टाइगर, तो यहां पर टाइगर जो है अभी प्रॉपर नाउन है बेटा। अब आप बोलोगे सर प्रॉपर नाउन कैसे, प्रॉपर नाउन तो किसी का नाम होता है स्पेसिफिक चीज। भाई एक पर्टिकुलर टाइगर की बात चल रही है, अगर यहां लिखा होता टाइगर हैज ग्रेट एजाइलिटी तब वो तो कॉमन नाउन होता, ठीक है, लेकिन द टाइगर बोल रहा मतलब एक पर्टिकुलर टाइगर की बात चल रही है तो प्रॉपर नाउन हुआ। एजाइलिटी, एजाइल, एजाइल इज समबडी हु इज वेरी क्विक, निम्बल, सफल, फास्ट, एनर्जेटिक, एटसेट्रा एटसेट्रा। ओके, तो एंटोनिम क्या होगा, लेजी, एटसेट्रा एटसेट्रा। सो गाइज, एजाइल से एजाइलिटी बना है, एजाइल का मतलब होता है, एजाइल इज एन एडजेक्टिव एंड एजाइलिटी इज द नाउन, करेक्ट। तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया ब्रह्मपुत्रा प्रॉपर नाउन, बैंक हैप्पीनेस एब्स्ट्रैक्ट नाउन, करेक्ट है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया, बैंक्स ये हो गया आपका कॉमन नाउन, ओके। वेल्थ, व्हाट इज वेल्थ, हैप्पीनेस तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया, करेक्ट है, लिप्सा, करेक्ट करेक्ट, वेल्थ भी एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ठीक है, वेल्थ भी एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, वेल्थ का मतलब बहुत सारा धन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। क्लास कलेक्टिव नाउन, ग्रामर, व्हाट इज ग्रामर,
common noun, proper noun, abstract noun. Grammar is an abstract noun. Okay? तो यहां से एक छोटा सा एक्सरसाइज हो गया हमारा. अब हम लोग शुरुआत करते हैं बेसिक से, बहुत ही बेसिक लेवल से शुरुआत करेंगे. चलिए सेंटेंस से शुरुआत करते हैं, बहुत ही बेसिक है. आप लोग चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप लोग चाहें तो लिख सकते हैं. सेंटेंस की डेफिनेशन लेते हैं. अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट मेक्स अ परफेक्ट सेंस इज कॉल्ड एज अ सेंटेंस. एग्जांपल, आई डिपॉजिटेड सम मनी इन अ बैंक. I deposited some money in a bank. Does it make a proper sense? Does it make a complete sense? ये जो example, I deposited some money in a bank. Sense बनाने का मतलब होता है कि क्या आपको ये concrete idea दे रहा है, आपके दिमाग में एक छवि बन रही है, आपके दिमाग में एक image तैयार हो रही है, complete image जिसका कोई sense हो. सो गाइज, यूजर्स देखते हैं, देयर कैन बी अ लॉट ऑफ सेंटेंस, राइट. बहुत सारे सेंटेंसेस बन सकते हैं. आई डिपॉजिटेड सम मनी इन अ बैंक, आई गो टू वॉच अ मूवी, आई वेंट टू वॉच अ मूवी यस्टरडे, एटसेट्रा एटसेट्रा. आई कंडक्टेड अ क्लास सक्सेसफुली टूडे, एटसेट्रा एटसेट्रा. बहुत सारे सेंटेंसेस बन सकते हैं. यूजर्स देख लेते हैं. सबसे पहला तो होता है स्टेटमेंट बनाने के लिए. एग्जाम्पल, The mall stays open till 9 p.m. This is a statement. Okay? What kind of is a statement? It's a assertive statement. Okay? Assertive statement. Positive statement होता है. Negative statement भी बन सकते हैं. तो making statement में पहला use होता है. दूसरा use asking questions. Sentence can be used to ask questions. For example, can she answer the doorbell? Okay? What's the time as of now? All of these are questions. थर्ड इज टू ऑर्डर. किसी को ऑर्डर देने के लिए भी सेंटेंसेस का यूज किया जा सकता है. फॉर एग्जाम्पल, कीप क्वाइट और स्टैंड अप एट वंस और ब्रिंग मी अ कप ऑफ कॉफी, राइट. इस तरीके से ऑर्डर देने के लिए भी किया सकता है. टू एक्सक्लेम, बेसिकली आश्चर्य व्यक्त करने के लिए भी किया जा सकता है. यू विल किल अस ऑल. ओके, यू विल किल अस ऑल. तो जनरली यहां पर एक्सक्लेमेशन साइन लगता है. ठीक है, जब भी हम लोग एक्सक्लेम करते हैं चीजों को तो एक्सक्लेमेशन साइन यहां पर लगता है. आई होप द डेफिनेशन ऑफ द सेंटेंस एंड द यूजेस ऑफ द सेंटेंस आर प्रिटी क्लियर. लेट्स मूव ऑन. चलिए आगे बढ़ते हैं. सम नॉट सेंटेंसेस, कुछ सेंटेंस, कुछ दिखने वाली ऐसी चीजें जो सेंटेंसेस नहीं होते. फॉर एग्जाम्पल, नॉट एट ऑल रवि. ओके, टू मच इंफॉर्मेशन एक्सक्लेमेशन, ओनियन फुल स्टॉप एंड पोटैटो फुल स्टॉप एंड चिप्स, दीज आर ऑल नॉट सेंटेंसेस. दो दे लुक लाइक अ सेंटेंस बट दीज आर नॉट एक्चुअली सेंटेंसेस बिकॉज दे आर नॉट मेकिंग अ परफेक्ट सेंस. नॉट एट ऑल रवि इज नॉट मेकिंग अ परफेक्ट सेंस. टू मच इंफॉर्मेशन इज नॉट मेकिंग अ परफेक्ट सेंस. ओके, सो गाइज, टू मेक अ परफेक्ट सेंस वॉट आर द थिंग्स दैट आर रिक्वायर्ड, दैट्स माई क्वेश्चन टू यू. टू मेक अ परफेक्ट सेंटेंस, what are the things to make a perfect sense, what are the things that are required, this is my question, please tell me. That's what my question is. Ek proper sentence banane ke liye aapko kya cheezon ki zarurat padti hai. What are the things required to make a proper sentence? बता देता हूं आपको. सबसे पहली चीज, एक सब्जेक्ट की जरूरत पड़ती है और एक प्रेडिकेट की जरूरत पड़ती है. जनरली सब्जेक्ट होता है एक नाउन और प्रेडिकेट इस नाउन के बारे में बता रहा होता है कि यह क्या कर रहा है, और प्रेडिकेट कंटेंस अ वर्ब जनरली.
ठीक है। तो अगर ये दो चीजें हैं सब्जेक्ट और प्रेडिकेट तो परफेक्ट सेंस बनता है, तो सेंटेंस होता है। अगर ये दो चीजें में से कोई भी एक चीज नहीं है तो जनरली नॉट सेंटेंस। फॉर एग्जाम्पल, नॉट एट ऑल रवि सब्जेक्ट है, प्रेडिकेट कहां है? वर्ब भी नहीं दिख रहा यहां पर कुछ भी, ठीक है। प्रेडिकेट में जनरली एक वर्ब होता है। टू मच इंफॉर्मेशन इनकम्प्लीट बिकॉज वन ऑफ सब्जेक्ट और प्रेडिकेट इज मिसिंग हियर, ओनियन एंड पोटैटो एंड चिप्स। सो बेसिकली यहां पर सिर्फ सब्जेक्ट है, प्रेडिकेट्स तो है ही नहीं। हाँ, सब्जेक्ट एंड वर्ब अग्रीमेंट की लिप्सा हम लोग बाद में बात करेंगे थोड़ी देर बाद। क्लासेस में आप बने रहिएगा, मैं आप लोगों को लिंक शेयर कर दिया करूंगा एवरीडे जब भी ग्रामर की सेशन होगी। फिलहाल कल और परसों दो दिन और हैं ग्रामर के सेशंस हैं, तो मैं आप लोगों को लिंक शेयर कर दिया करूंगा। हम लोग बात करेंगे सब्जेक्ट एंड वर्ब अग्रीमेंट में, वो भी बहुत डिटेल में, बहुत सारी एक्सरसाइजेस करेंगे, आप लोगों का कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेट्स टेक अप द टाइप्स ऑफ सेंटेंस क्विकली। कुछ भी डाउट हो तो बीच में आप पूछ सकते हैं। सिंपल टाइप्स ऑफ सेंटेंस, सिंपल सेंटेंस इट कंटेन्स ओनली वन क्लॉज। अब ये क्लॉज क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में। फॉर एग्जाम्पल, द बस शैल बी हियर सून, इट कंटेन्स ओनली वन क्लॉज, द बस शैल बी हियर सून। ये इसमें एक ही क्लॉज है, क्लियर। क्लॉज का जो डेफिनेशन होता है, पार्ट ऑफ अ सेंटेंस दैट मेक्स अ कंप्लीट सेंस, ओके, पार्ट ऑफ अ सेंटेंस दैट मेक्स इनकम्प्लीट सेंस इज कॉल्ड एज अ क्लॉज। सो क्लॉज इज बेसिकली अ पार्ट ऑफ अ सेंटेंस। मैं आपको क्लॉज के बारे में थोड़ी देर में ही बताऊंगा, पार्ट ऑफ सेंटेंस, बस इतना ही याद रखिए। सो द बस शैल बी हियर सून, दिस इज अ क्लॉज, वन क्लॉज। कंपाउंड सेंटेंस, कंपाउंड सेंटेंस कंटेन्स टू और मोर क्लॉजेस ऑफ इक्वल स्टेटस। अब ये इक्वल स्टेटस का क्या है, थोड़ी देर मेरे साथ बने रहिएगा, आपको थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा कि स्टेटस इक्वल का मतलब क्या होता है। तो कंपाउंड सेंटेंसेस के एग्जाम्पल पहले लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया डेफिनेशन में, इट कंटेन्स टू और मोर क्लॉजेस ऑफ इक्वल स्टेटस। फॉर एग्जाम्पल, यहां पर अगर आप देखेंगे, गुजरातीज कैन बी ग्रेट एंटरप्रेन्योर्स, और यहां पर ये लगा है कंजंक्शन, ये क्लॉज नंबर वन, एंड एवरीथिंग नीड्स ट्रेनिंग, दिस इज क्लॉज नंबर टू। सो टू क्लॉजेस सेपरेटेड बाई अ कंजंक्शन, एंड बोथ ऑफ दीज आर ऑफ इक्वल स्टेटस। इक्वल स्टेटस का मतलब क्या होता है, थोड़ी देर में समझेंगे, डोंट वरी। संजय गॉट बोर्ड विथ टीचिंग, संजय गॉट बोर्ड विथ टीचिंग, ये क्लॉज नंबर वन, सो दिस इज कंजंक्शन, एंड ही लुक फॉर अ न्यू करियर, क्लॉज नंबर टू। सो दिस इज क्लॉज नंबर वन एंड दिस इज क्लॉज नंबर टू, सेपरेटेड बाय अ कंजंक्शन, राइट, एंड बोथ द क्लॉजेस आर ऑफ इक्वल स्टेटस। अभी फिर से मैं बता रहा हूं, इक्वल स्टेटस का मतलब क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में, अनइक्वल स्टेटस भी होता है। बेसिकली वी विल बी टॉकिंग अबाउट डिपेंडेंट क्लॉजेस एंड इंडिपेंडेंट क्लॉजेस। फॉर द टाइम बींग इट्स इंपॉर्टेंट फॉर यू टू अंडरस्टैंड ओनली दैट क्लॉजेस आर पार्ट्स ऑफ सेंटेंस दैट मेक इनकम्प्लीट सेंस एंड एट टाइम्स दे मेक कंप्लीट सेंस एज वेल। बस इतना याद रखना है, आगे बढ़ते हैं। पहला था सिंपल, जैसा कि हम लोगों ने डिस्कस किया बच्चों, पहला था सिंपल सेंटेंस, दूसरा है कंपाउंड सेंटेंस। सिंपल सेंटेंस में सिर्फ वन क्लॉज होता है, कंपाउंड सेंटेंस में बेसिकली हमारे पास टू और मोर क्लॉजेस होते हैं, इक्वल क्लॉजेस होते हैं, इक्वल स्टेटस होता है उनका। और कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस में इट कंटेन्स क्लॉजेस टू और मोर विच आर नॉट इक्वली बैलेंस्ड, विच आर नॉट इक्वली बैलेंस्ड मीन्स व्हाट, वन ऑफ द सेंटेंसेस, वन ऑफ द क्लॉजेस विल बी डिपेंडेंट क्लॉज। अभी याद रखिए डिपेंडेंट क्लॉज, एंड वन ऑफ द क्लॉजेस विल बी इंडिपेंडेंट क्लॉज, इंडिपेंडेंट क्लॉज। तो दोस्तों, डिपेंडेंट क्लॉज, इंडिपेंडेंट क्लॉज बहुत इंपॉर्टेंट है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जब हम लोग लेंगे ओरिएंटेशन सेशन, मैं आपको बताऊंगा
कि किस तरीके से हम लोगों को डिपेंडेंट क्लॉजेस को हटाना चाहिए और किस तरीके से हम लोगों को इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को यूज करना चाहिए ताकि आपकी रीडिंग स्पीड बढ़ सके। ओके, तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, सारी चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं, चीजों को समझते चलिए। जिग्सॉ के पीसेस हैं ये, तो जिग्सॉ के पीसेस का मतलब छोटे छोटे पीसेस हैं, इंफॉर्मेशन इकट्ठी होती जाएंगी, ऑटोमेटिकली यू विल लर्न द आर्ट्स ऑफ कनेक्टिंग द डॉट्स, राइट, एंड ऑटोमेटिकली योर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, योर ग्रामर, योर वोकैबुलरी, योर क्रिटिकल रीजनिंग, ये चारों चीजें एक साथ जब फंक्शन करती हैं तो आपका कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन निकलना ही निकलना है, चाहे वो कैट ही क्यों ना हो। ठीक है दोस्तों, हाउ मेनी ऑफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर द कैट एग्जामिनेशन एनीवेज, कितने लोग कैट के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ये बताइए, फिर आगे बढ़ते हैं, थोड़ा डिस्कशन करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। तीन टाइप के सेंटेंसेस ले लिए, थोड़ा डिस्कशन करें, बताइए हाउ मेनी ऑफ यू आर अपेयरिंग फॉर द कैट एग्जामिनेशन दिस ईयर। ओके, सो ऋषभ एंड लिप्सा बोथ ऑफ यू आर अपियरिंग फॉर द कैट एग्जामिनेशन। सो गाइज, मेरा आपसे क्वेश्चन है, आप एक बता सकते हैं बात कि 34 आउट ऑफ 34 क्वेश्चंस इन द कैट एग्जामिनेशन, 24 क्वेश्चंस आर फ्रॉम आरसी एंड 10 क्वेश्चन आर फ्रॉम इंग्लिश यूजेज एंड पैराग्राफ जंबल्स एंड सेंटेंस कंप्लीशन एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सो वाई डू दे आस्क 24 क्वेश्चंस फ्रॉम आरसी एंड 10 क्वेश्चन फ्रॉम इंग्लिश यूजेज? सो बेसिकली रीजन इज प्रिटी सिंपल माय डियर फ्रेंड्स, रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन में आपका तो एक बेसिक रीडिंग तो हो ही जाता है, ग्रामर भी चेक हो जाता है आपका, आपका वोकैब भी चेक हो जाता है, आपका क्रिटिकल रीजनिंग भी चेक हो जाता है। इनफैक्ट आपको एक बात बताऊं, इफ यू आर टारगेटिंग कैट 2019, एक बात बताऊं, बहुत मजेदार बात है कि रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन आप रियलाइज करोगे इफ यू स्टार्ट सॉल्विंग द रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन एवरी डे, कम से कम एक या दो रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन पैसेज सॉल्व करिए और कैट के जब आप पैसेज देखना शुरू करेंगे, प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे, आप यू विल रियलाइज दैट 90% ऑफ द क्वेश्चंस फ्रॉम रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन आर फ्रॉम क्रिटिकल रीजनिंग। ठीक है, क्रिटिकल रीजनिंग, खैर वो तो बात की बात है, लेकिन फंडामेंटली आपका ग्रामर भी चेक हो रहा है, उसमें वोकैबुलरी भी चेक हो रहा है। ठीक है, सो गाइज, रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन का वेटेज कैट में इसलिए ज्यादा है क्योंकि इनडायरेक्टली आपका ग्रामर भी चेक हो रहा है, वोकैब भी चेक हो रहा है, क्रिटिकल रीजनिंग भी चेक हो रहा है, रीडिंग हैबिट तो चेक हो ही रही है। ओके, सो लेट्स मूव ऑन टू द फ्रेजेस नाउ। फ्रेजेस क्या होते हैं, इंपॉर्टेंट है, समझ लेते हैं। दीज आर द पार्ट ऑफ सेंटेंस, अगेन दीज आर ऑल्सो पार्ट ऑफ सेंटेंसेस, तो क्लॉजेस भी पार्ट ऑफ सेंटेंसेस होते हैं और फ्रेजेस भी पार्ट ऑफ सेंटेंसेस होते हैं, दैट मेक्स परफेक्ट सेंस। फॉर एग्जाम्पल, अ वास ऑफ लिलीज स्टूड ऑन द टेबल, सो बेसिकली अ वास ऑफ लिलीज, This is a phrase, ये एक phrase है, और this is a phrase, and चूंकि ये phrase noun vase के है तो ये noun phrase कहलाता है। ठीक है, a vase of lilies, अगर मैं a vase of lilies बस बोलूं, a vase of lilies मैं बोलूं तो आपको कंप्लीट सेंस बन रहा है क्या? नहीं, इट्स नॉट मेकिंग अ कंप्लीट सेंस बिकॉज इट्स ओनली टॉकिंग अबाउट द सब्जेक्ट। ओके, सो दैट्स व्हाई इट्स अ फ्रेज, इट्स नॉट अ क्लॉज। ओके, सो गाइज, फ्रेज इज अ पार्ट ऑफ अ सेंटेंस दैट मेक्स इम्परफेक्ट सेंस, यहां पर इम्परफेक्ट आएगा, इम्परफेक्ट सेंस। ठीक है, ओके, चलिए फ्रेजेस के टाइप ले लेते हैं। नाउन फ्रेज, जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी मैंने बोला फ्रेज जो होते हैं पार्ट ऑफ सेंटेंस होते हैं, क्या होते हैं? पार्ट ऑफ सेंटेंसेस होते हैं। अब जैसे कि एक मैंने सेंटेंस लिया, ही वॉज रीडिंग अ बुक अबाउट गांधी जी, तो यहां पर
ये जो अ बुक अबाउट गांधी जी है, दिस इज वॉट, दिस इज योर फ्रेज, एंड वॉट काइंड ऑफ अ फ्रेज इट इज, इट इज अ नाउन फ्रेज. कैसा फ्रेज है ये? ये एक नाउन फ्रेज है, क्योंकि ये है आपका नाउन, एंड दिस फ्रेज इज रिवॉल्विंग अराउंड दिस पर्टिकुलर बुक विच इज अ नाउन, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज अ नाउन फ्रेज. तो डेफिनेशन नाउन फ्रेज की क्या होगी? अ फ्रेज दैट रिवॉल्व्स अराउंड अ नाउन, दैट इज बिल्ड अप अराउंड अ नाउन इज कॉल्ड एज अ नाउन फ्रेज. द नेक्स्ट इज वर्ब फ्रेज. वासु विल बी गोइंग टू द US नेक्स्ट ईयर. सो बेसिकली ये एक फ्रेज हुआ, दिस इज अ फ्रेज, और यहां पर जो वर्ब है वो है ये वर्ब विल बी गोइंग. ओके, तो दैट्स वाई इट इज अ वर्ब फ्रेज. एडजेक्टिव फ्रेज ले लेते हैं. मैनी स्टूडेंट्स आर रियली कीन ऑन चेस. तो दिस इज द एडजेक्टिव अराउंड विच दिस फ्रेज हैज बीन बिल्ड, दैट्स वाई कीन, दैट्स वाई दिस इज एन एडजेक्टिव फ्रेज. वैसे ही एडवर्बियल फ्रेज, रिकवर्ड वेरी स्लोली, द इकोनॉमी रिकवर्ड वेरी स्लोली, एडवर्बियल. तो इट इज बिल्ड अराउंड दिस एडवर्ब वेरी स्लोली. एंड द लास्ट वन इज प्रीपोजिशनल फ्रेज, बिहाइंड द बेड. ये फ्रेज है, इसमें से बिहाइंड जो है वो क्या है? प्रीपोजिशन है. तो इन सारी चीजों को हम लोग डिस्कस करेंगे अच्छे से. फॉर द टाइम बीइंग अभी मैं आपको जो चीज बताने वाला हूँ, ध्यान से सुनिए, अभी मैं आपको क्लॉजेस के बारे में बताने वाला हूँ, और जो अभी मैं बताने वाला हूँ उसको अच्छे से याद रखिएगा, क्योंकि जब हम लोग रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का जो क्लास ले रहे होंगे, लाइव क्लास रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का, उसमें आपको मैं बताऊंगा द आर्ट ऑफ स्किमिंग, वेदर इट वर्क्स और नॉट, राइट. और अगर काम करता है स्किमिंग का, तो किस तरीके से स्किमिंग का जो आर्ट है वो हमको डेवलप करना चाहिए. ठीक है, तो फिलहाल अभी मैं आपको जो बता रहा हूं वो है क्लॉज के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन. जैसा कि मैंने पहले आपको बताया, क्लॉज इज अ पार्ट ऑफ अ सेंटेंस दैट मेक्स अ परफेक्ट सेंस. ठीक है, इनफैक्ट क्लॉज मेक्स मोर सेंस देन अ फ्रेज, राइट. तो क्लॉज का डेफिनेशन यहां से फिर से देखते हैं. बोथ अ सब्जेक्ट एंड अ प्रेडिकेट बट नॉट ऑलवेज बी कंसिडर अ फुल ग्रामेटिकल सेंटेंस. याद रखिए, क्लॉजेस कैन बी आइदर ऑफ इंडिपेंडेंट. क्लॉजेस दो टाइप के होते हैं, इंडिपेंडेंट, या जिसको मेन क्लॉज कहा जाता है, और एक होता है डिपेंडेंट क्लॉज. डिपेंडेंट क्लॉज या जिसको सबऑर्डिनेट क्लॉज भी कहा जाता है. मैं यहीं से समझा देता हूं कि इंडिपेंडेंट क्लॉज और मेन क्लॉज और इन दोनों में क्या डिफरेंस है. ये इंडिपेंडेंट क्लॉज जो है दोस्तों, याद रखिए, इंडिपेंडेंट क्लॉज जो है कैन स्टैंड अलोन. ठीक है, मींस इंडिपेंडेंट क्लॉज कैन बी ट्रीटेड एज अ फुल सेंटेंस. इंडिपेंडेंट क्लॉज कैन बी ट्रीटेड एज अ फुल सेंटेंस. Whereas dependent clause or subordinate clause cannot stand alone. Okay? Cannot stand alone. याद रखिए इस चीज को. और अब मैं ये बताता हूं कि reading comprehension में क्या करें. You have to identify only the independent clause. You can skip the dependent clause. Dependent clauses को आप skip कर सकते हैं. I will tell you later. For the time being, please समझ लीजिए कि आपको सिर्फ और सिर्फ independent clauses पे focus करना है, ना कि dependent clauses पे. Okay? जैसे कि कुछ example लेते हैं. We visited Paris in September and then we visited Berlin in October. So basically इंडिपेंडेंट क्लॉज वन एंड दिस इज इंडिपेंडेंट क्लॉज टू हो गया. ठीक है, टू इंडिपेंडेंट क्लॉजेस कनेक्टेड बाय द कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन प्रीसीडेड बाय कॉमा. क्लियर, तो ये इंडिपेंडेंट क्लॉज वन और इंडिपेंडेंट क्लॉज टू. पहचाने कैसे?
भाई आप बोल के देखिए, वी विजिटेड पेरिस इन सेप्टेंबर, इतना ही बोलिए, बाकी सब भूल जाइए. डज इट मेक अ सेंस? ऑफ कोर्स इट इज मेकिंग अ सेंस, दैट्स व्हाई इट्स एन इंडिपेंडेंट क्लॉज. वी विजिटेड बर्लिन इन अक्टूबर, डज इट मेक अ सेंस? ऑफ कोर्स इट मेक्स अ सेंस, दैट्स व्हाई इट्स ऑल्सो एन इंडिपेंडेंट क्लॉज. द नेक्स्ट वन, डिपेंडेंट क्लॉज और सबॉर्डिनेट क्लॉज की बात करते हैं. अ डिपेंडेंट क्लॉज और सबॉर्डिनेट क्लॉज कंटेन बोथ अ सब्जेक्ट एंड अ वर्ब दैट कैन नॉट स्टैंड एट अलोन. फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लेते हैं. अब आप सिर्फ इतना ही बोल के देखिए, दो ही वर्क वेरी हार्ड फॉर द एग्जामिनेशन, और आप बताइए डज इट मेक अ कंप्लीट सेंस? यस और नो में जवाब दीजिए. दो ही वर्क वेरी हार्ड फॉर द एग्जामिनेशन, और आप मेरे को बताइए डज इट मेक अ कंप्लीट सेंस? और यू थिंक दैट इट रिक्वायर्स समथिंग एल्स टू गेट इट कंप्लीटेड? दो ही वर्क वेरी हार्ड फॉर द एग्जामिनेशन, बस इतना ही बोलिए और सोचिए मन में, डज इट मेक अ कंप्लीट सेंस? और यू थिंक इट रिक्वायर समथिंग एल्स, एक बैसाखी की इसको जरूरत पड़ेगी कंप्लीट होने के लिए? यस या नो में जवाब दीजिए. इट डज नॉट मेक अ कंप्लीट सेंस. करेक्ट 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 ऋषभ, वेरी गुड, आई अप्रिशिएट योर अटेंटिवनेस. सो गाइज, दिस इज ए डिपेंडेंट क्लॉज. ओके, और ऐसे सारे बेसिकली क्यों, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का एक छोटा सा आइडिया देना चाह रहा हूं. दो ही वर्क वेरी हार्ड फॉर द एग्जामिनेशन, बेसिकली दिस इज नॉट द रीजन, मतलब ये कोई सेंस नहीं बनाता. ही वॉज अनेबल टू पास इट, दिस इज द की इंफॉर्मेशन. ही वॉज अनेबल टू पास द एग्जामिनेशन, दिस इज द की इंफॉर्मेशन दैट वी नीड टू फोकस एट टाइम्स, राइट? अरे हार्ड वर्क किया कि नहीं किया, कि नकल मारा, क्या किया, उससे क्या फर्क पड़ता है? उससे फर्क नहीं पड़ता, फर्क इससे पड़ता है कि वो पास नहीं हुआ, वो फेल हो गया. सो दिस इज द मेन इंफॉर्मेशन. सो आपको जो मेन इंफॉर्मेशन मिलता है दोस्तों, वो मिलता है इंडिपेंडेंट क्लॉजेस से, ठीक है? तो इसको याद रखिए. तो ही वॉज अनेबल टू पास इट बोल रहा है, तो बेसिकली ये इंडिपेंडेंट क्लॉज है, क्योंकि इसको आप अपने आप में अलग से बोल सकते हैं, इसको किसी बैसाखी की जरूरत नहीं है, इसको किसी सहारे की जरूरत नहीं है, ठीक है दोस्तों? समझ में आया नहीं समझ में आया, प्लीज अगर नहीं समझ में आया तो पूछ लीजिए, एक बार फिर से समझा दूंगा. ओके, एक और एग्जाम्पल लेते हैं. द आप पार्टी वुड मेक हेडलाइंस, बताइए ये कैसा क्लॉज है? चलिए दोस्तों, ईडियम्स के बारे में आप सभी को पता ही है. ईडियम्स, व्हाट आर ईडियम्स? अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैविंग अ पर्टिकुलर मीनिंग, नॉट नेसेसरीली द मीनिंग पर्टेनिंग मीनिंग ऑफ द वर्ड्स इन्वॉल्व, राइट? फॉर एग्जाम्पल, रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स, इसका मतलब होता है रेनिंग हैविली. Raining heavily. Okay. Raining cats and dogs का मतलब cat और dog नहीं बरस रहे हैं, basically बहुत ज्यादा बारिश हो रही, बहुत ज्यादा तेज बारिश हो रही है, तो उसको बोलते हैं raining cats and dogs. To settle an account, to take a revenge, ये भी आता है बहुत से examination में आता है. For example, अगर आप SBIPO या फिर SSC एग्जाम्स वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो idioms का काफ़ी रोल होता है, तो ये भी हम लोग देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है. पूरा का पूरा हमारा ग्रामर में सेशन चलेगा जिसमें हम लोग जो टॉप के idioms हैं वो कवर करेंगे. कॉलिंग इट अ डे मीन्स पोस्टपोनिंग समथिंग फॉर एन इनडेफिनिट पीरियड ऑफ टाइम. ओके, कॉलिंग इट अ डे मीन्स पोस्टपोनिंग समथिंग फॉर एन इनडेफिनिट पीरियड ऑफ टाइम. ओके,
So these are all called as idioms. कुछ एक्सरसाइजेस लेते हैं दोस्तों, कुछ एक्सरसाइजेस लेते हैं और उसके बाद कल की क्लास में हम लोग बहुत फंडामेंटल नाउंस, प्रोनाउंस, वर्ब एडवर्ब एडजेक्टिव ये सारी चीजें करेंगे और कुछ एक्सरसाइजेस 10 क्वेश्चंस मैं आपको दे रहा हूं. याद रखिए ग्रामर में, याद रखिए ग्रामर में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होता है आपका एक्सरसाइज. जितना ज्यादा आप एक्सरसाइज करेंगे और आपको एरर पता चलते जाएगा. एक तो वो है कि पूरा थ्योरी पहले कर लीजिए उसके बाद फिर एक्सरसाइज करना शुरू करिए, या फिर आप एक्सरसाइज करिए और उसके बाद उसके बेसिस पे थ्योरी करना शुरू करिए. तो कुछ एक्सरसाइजेस करते हैं, लास्ट के 5 मिनट बचे हैं और उसके बाद फिर नेक्स्ट जो चीजें हैं उसको हम लोग कल देखेंगे. क्लियर? सो दीज आर दी क्वेश्चंस. प्लीज ट्राई एंड सॉल्व दीज क्वेश्चंस. प्लीज ट्राई एंड फाइंड आउट इफ देयर आर एनी एरर इन दीज सेंटेंसेस. और बोलते चलिए, देखते चलिए, बोलते चलिए, मैं आपको सही करा दूंगा. नहीं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. टू दी बैगर्स चलेगा. दी बैगर्स का मतलब आसपास होंगे उसके. वी शुड नॉट बी माइजरली इन गिविंग आर्म्स टू दी बैगर्स. तो बेसिकली हो सकता है बैगर्स उनके सामने हो, कुछ भिखारी खड़े उनके सामने, तो द लगा दिया उन्होंने. करेक्ट है. टू बैगर्स का मतलब भिखारी सामने नहीं खड़े हैं, उनके लिए बोल दिया, वो भी चलेगा. तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं बेटा. आर्म्स सही है. आपने जो एरर डिटेक्ट किया वो सही है. आर्म्स, आर्म्स मीन्स चैरिटी. तो जनरली ये जो आम है मतलब आर्म्स ही यूज होता है, आम कभी यूज नहीं होता. आर्म्स का मतलब होता है चैरिटी. वैसे ही अगला बताइए जल्दी.
थैंक कभी नहीं होता, थैंक्स होता है। और बताइए, अब हिंट मिल गया होगा। करेक्ट, ट्राउजर्स। करेक्ट करेक्ट, बोलते जाइए। अब हिंट मिल गया होगा, तुरंत बोलते जाइए फटाफट। वेरी गुड लिप्सा। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, किसमें हैव नहीं आएगा बोल रहे हो ऋषभ आप? हैव विल नॉट बी देयर। किसमें? आई हैव सेंट, ये बोल रहे हो ये? आउटस्कर्ट्स, सही है, करेक्ट। नहीं, करेक्ट है, आई हैव सेंट। तो क्या होगा? आई हैव सेंट सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हैड भी चले चलता, हैज नहीं चलता, सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे बढ़ते हैं। आई सेंट माई ट्राउजर टू द लाउंड्री, वो भी हो सकता है भाई। सुन लीजिए क्या होता है, आई हैव सेंट मतलब मैंने भेज दिया है, आई सेंट का मतलब मैंने भेजा है। क्या फर्क पड़ता है? आप दोनों ही तो बोलते हो, क्या फर्क पड़ता है? मैंने भेज दिया है, मैंने भेजा है, तो मैंने भेज दिया है वो आई हैव सेंट हो गया, मैंने भेजा वो आई सेंट हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ठीक है, लिप्सा शैम्बल्स करेक्ट है। आगे बोलिए फटाफट। इसके बाद अगले 23 है, टोटल 23 है, जल्दी जल्दी कर लीजिए फटाफट फटाफट। रिमेन्स करेक्ट, करेक्ट बेटा, रिमेन्स करेक्ट है। और करेक्ट है, और करेक्ट ऋषभ, वैल्यूएबल्स करेक्ट, और करेक्ट करेक्ट, और कॉन्ग्रेचुलेशंस बेटा। ड्रैग्स है, यही तो अटक गई ना गाड़ी, अब कोई मशीन तो है नहीं, थोड़ा कॉमन सेंस लगाइए। टिल हिज लास्ट ड्रैग्स, ओके। लिकर्स तो नहीं होगा, लिकर सिल लास्ट ड्रैग्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रिजनर, फेटर्स होगा बेटा, प्रिजनर्स भी नहीं होगा, फेटर्स होगा। तो एक ही गियर पे मत दौड़ो, थोड़ा कॉमन सेंस भी लगा लो। फेटर्स होगा, फेटर्स का मतलब सलाखें, ड्रेग्स का मतलब घूंट, लास्ट घूंट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आई हैव नो लाइकिंग फॉर दी पेस्टोरल पोएट्रीज, टेल मी। आई हैव नो लाइकिंग फॉर दी पेस्टोरल पोएट्रीज, तो बता देता हूं यहां पर पोएट्री होगा बस, पोएट्री। ठीक है, पोएट्री होता है, पोएट्रीज कभी नहीं होता। आगे
Likings. I have no liking for pastoral. Likings नहीं होता, liking होता है. Pastoral poetry, poetry नहीं होता, poetry होता है. Stationery, correct, correct. देखिए stationery, ये A वाला जो होता है वो static के लिए होता है और E वाला जो होता है वो stationery items के लिए होता है. ये याद रखिए, cat में आया था एक बार. A वाला static के लिए होता है. करेक्ट. लगेज, करेक्ट. लगेज हो गया. चलिए मैं बताते चलता हूं. ये इंफॉर्मेशन होगा, क्रॉकरी होगा, पोस्टेज होगा, वेस्टेज होगा. आगे बढ़ाइए, 19 से शुरू करिए. 19, 20, 21, 22, 23, जल्दी बताइए. करेक्ट करेक्ट करेक्ट. इंफॉर्मेशन हो गया, क्रॉकरी हो गया, पोस्टेज हो गया, वेस्टेज हो गया. 19th, स्ट्रेट अवे कम डाउन टू 19th. व्हाट इज द एरर इन इट, प्लीज टेल मी. हो चुका बेटा ऋषभ, क्रॉकरी हो चुका है. वो क्रॉकरीज नहीं होगा, क्रॉकरी होगा. ठीक है, बिल्कुल सही है. 19th पे आ जाइए, आंसर बताइए क्या है गलत यहां पर. ओके, लेट मी टेल यू, व्हाट अ ग्रेट चांस, व्हाट अ ग्रेट चांस वाज गिवन टू यू. दैट्स द करेक्ट आंसर. वर्क, करेक्ट करेक्ट, वेरी गुड. करेक्ट करेक्ट लिप्सा, वेरी गुड. लिप्सा एंड ऋषभ, कॉन्ग्रेचुलेशन, बोथ ऑफ यू आर डूइंग वेरी गुड. नेक्स्ट, सो गाइज, वी नेवर सॉ एज कल्चर्ड अ इंस्टेड ऑफ अ कल्चर्ड, नहीं, एज कल्चर्ड अ मैन एज ही इज, यहां पर साइलेंट है. एज कल्चर इज यहां पर हिडन है. एज कल्चर्ड अ मैन एज ही, दैट्स इट, अ मैन आएगा. देयर हैड नेवर बीन एज सक्सेसफुल अ डिबेट. 28. There had never been so great a fair. You cannot give. You cannot give two. क्या ही इस बोल रहे हो भाई? एज ही, हां, भीम पांडु इज जो है वो वहां पर हिडन है. ठीक है, इज जो है वहां पर हिडन है. नहीं भी लगाओगे तो भी चलेगा. ओके, सो गाइज, दैट्स इट फॉर टुडेज क्लास. आई एम क्वाइट श्योर ऑल ऑफ यू हैव एंजॉयड टुडेज सेशन एंड इट्स क्वाइट अ लॉन्ग सेशन. और थोड़ा सा मैंने कोशिश की कि बहुत ज्यादा थ्योरिटिकल ना बना के आप लोगों को थोड़ा सा इंटरेक्टिव सेशन बनाया जाए. दैट्स व्हाई आई हैव टेकन प्रैक्टिस सेशन. कुछ प्रैक्टिस सेशन मैंने लिए ताकि चीजें बोरिंग ना हो जाए. सो गाइज, फिर से एक बार बता दूं, आकाश सिंह के नाम से आप मेरे अनअकैडमी पे कोर्सेज को सर्च कर सकते हैं. लाइक, शेयर, रेट और रिव्यू मत करिएगा. एंड भूलिएगा मत, आकाश सिंह. और जिन लोगों को भी जरूरत पड़ेगी
क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, लॉजिकल रीजनिंग, डेटा इंटरप्रिटेशन या वर्बल एबिलिटी में क्वालिटी लेक्चर्स की, उनको आप शेयर वगैरह करिए और देखते चलिए. थैंक यू सो मच, गुड लक फॉर द एग्जामिनेशन, वील मीट टुमारो. टुमारो कल होगी क्लास हमारी रात को 11 बजे, जिसमें हम लोग थोड़ा आगे बढ़ेंगे. ठीक है, थोड़ा आगे बढ़ेंगे और ग्रामर में और कुछ चीजों को देखेंगे. सो गाइज, थैंक यू सो मच, गुड लक फॉर द एग्जामिनेशंस एंड थैंक यू सो मच.